मेरे हाथ में जो पार्ट है ये मिलिंग हो जाने का पहले सीएनसी टर्निंग मशीन से निकला हुआ है पार्ट। अभी मैं दिखाता हूँ मिलिंग वीएमसी मिलिंग हो जाने के बाद पार्ट कैसा दिखता है। और ये रहा वो मिलिंग मशीन से निकला हुआ पार्ट वीएमसी से। अब मैं दिखाता हूँ वीएमसी में मिलिंग होता कैसे है।